दोस्तों ये है TG स्पीकर, TG 113 का स्पीकर है। इसमें ना सारे प्रिंट पड़ चुके हैं इसमें। ये वाला देख लगा हुआ था, ये वाला देख इसके अंदर हम इसको हटा के, ये वाला जैक लगा हुआ था इसके अंदर हम ये हटा के ये पतली पिन का जैक लगाया है। और ये यहाँ से चिपका दिए फेविक्विक लगा के। ये इसका माइनस का पॉइंट है, ये माइनस पॉइंट हम यहाँ पे लगा दिए। और इसका ये प्लस पॉइंट लेफ्ट साइड यहाँ पे लगा दिए। देखिए तो देखिए काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है, चेक कराते हैं। तो देखिए लाइट जल चुकी है, इसके अंदर काम कर रहा है। चार्जिंग बढ़ा करेगा।